हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। यार जैसे कि आपने मेरा पिछला व्लॉग देखा था, पहला व्लॉग था मेरा, और उसमें आपने बहुत ज़्यादा मोहब्बत दिखाई। उसी तरीके से मेरा ये वाला व्लॉग भी देखें और इसमें मोहब्बत दिखाएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम जल्द से जल्द अपने 1000 सब्सक्राइबर पूरे कर लें। तो यार आपको जैसे कि पता है, गर्मी बहुत ज़्यादा शदीद गर्मी हुई हुई है। हालांकि अभी सर्दियाँ आई नहीं और गर्मियाँ शुरू हो गई हैं। तो यार अब गर्मी तो है, काम तो करने पड़ेंगे घर के। मैं कार लाया हूँ, उसको वॉश करते हैं और उसके अंदर फिर पेट्रोल डलवाने चलते हैं। लेकिन यार उससे पहले किसी के घर ना मैंने सामान देने जाना है। पहले सामान देने चलते हैं, फिर आते हैं। A few moments later. तो यार ये अपनी कार धोनी है, मैंने कार धोना शुरू करते हैं, फिर आपको इसका रिजल्ट दिखाते हैं। आ जाओ। तो चलिए शुरू करते हैं।
यार काम करके थक गया हूँ यार, अब भूख लग गई है, कुछ खाने चलते हैं, आ जाओ। तो यार ये इब्रार आ चुका है, समोसे वगैरह जो भी जो इसने मंगवाए थे आ चुके हैं समोसे। ए ओवर एक्टिंग ना कर। ये ले। तो यार खाना शाना आ गया, खाते हैं फिर आपसे मिलते हैं। तो यार खाना खा लिया है, चलते हैं घर, फिर अभी मिलते हैं आपसे। ओके। तो यार घर पहुंच चुके हैं, चलते हैं बाहर। The next day. तो यार ये अगले दिन मैं व्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ, कल मैंने वहीं पे ख़त्म कर दिया था क्योंकि मैं थक बहुत गया था यार। आज मैं दोबारा वही शुरू कर रहा हूँ, गाड़ी खड़ी करने चलते हैं, फिर उसके बाद अकेडमी में जाना है। आ जाओ चले आ जाओ। तो यार उस टाइम में मैं आके सो गया था, अब अकेडमी का टाइम हो गया तो अकेडमी के लिए चलते हैं बाहर। मेरा दोस्त आया है अलियान, उससे भी आपको मिलवाते हैं। यार ये मेरा दोस्त अलियान है, मिलो इससे। ठीक, तू सुना। तुझे मैंने इतनी गालें की हैं, तू पागल है, गाल तो खा ले यार सो गया तो मैंने कहा आज का टाइम हो गया। तो यार ये एकेडमी पहुंच चुके हैं, आप देख सकते हैं। ये देखें, ये मेरी एकेडमी है, द कैटलिस्ट एकेडमी। तो यार एकेडमी वगैरह पढ़ के फिर आपसे मिलते हैं। 2 hours later. तो यार ये एकेडमी से बाहर आ चुके हैं, ये आप देख सकते हैं, ये हमारी एकेडमी है। ये थे। हाँ लियान चलें घर। बाइक भी नहीं बाहर निकाले खड़े हो गए। यार ये इसने हसीब ने निकाली है। चोरी हो जाती है, पता है लाके भी चोरों का एक गाड़ी नहीं होती। चल यार चले चले। चल आज नहीं जाना। नहीं जाना है, क्यों नहीं जाना। एकेडमी से तो हम निकल के आ गए हैं, वो थोड़ी सी भूख लग रही है, सोचा थोड़ा कुछ खा लें। ये होटल में खाने के आ गए, डेरा कुजीन है। हाँ। डेरा कुजीन है, ये फैमिली वाली जगह है ना। अच्छा ये वाला तो बंद है, ये वाला इसमें लाइट जली हुई है ना, इसमें लाइट जली हुई है। वो ऐसे लग रहा है जैसे कैंप के साथ बैठ के खा रहे हैं ना, कैंप के नीचे। ले यार मेन्यू ले, फिर चलते हैं खाते हैं। बाहर बैठ के खाते हैं, यहाँ नहीं। चल बाहर चल, हाँ, बाहर चलें। मेरी जगह तो अच्छी बनाई हुई है ना, जगह अच्छी बनाई हुई है। A few moments later. तो यार खाना वगैरह खा लिया यहाँ से। अलियान कैसा था इनका टेस्ट? टेस्ट यार अच्छा था, लेकिन उतना अच्छा नहीं जितना हम खाते हैं जहाँ पे। हाँ। इतना ज्यादा अच्छा। इसके बाद ना आपको एक जगह पे लेके चलेंगे, उसका टेस्ट बहुत मजेदार है। वो तो हैवी है, हैवी है। इसके बाद वहाँ पे चलेंगे, फिर आपको उसका टेस्ट बताएंगे कैसा है, फिर आपने वो वाला व्लॉग भी देखना है हमारा। तो यार थक बहुत गया है, ये अभी हम किसी दोस्त के पास आए हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे चला यार चलने अंदर चलते हैं। मैं व्लॉग को एंड कर लूँ। आ रहे अच्छा। ये देखो मेन्यू भी साथ ले आया, खाना खाया साथ मेन्यू भी ले आया, इसके काम देखो। अच्छा यार अगर आपको खुद दे रहा था, अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें, और कमेंट पे अपना फीडबैक भी लाजमी दीजिएगा। मिलते हैं नई किसी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।